सलाम नमस्ते सत श्री अकाल अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद अब्दुल कलाम। आप देख रहे हैं CH न्यूज स्टार। आज की खबर है गुजरात से। गुजरात में आयुर्वेदिक कॉफ सिरप से फैले की मौत और 7 और भी गंभीर है। देखिए 7 आदमी को गिरफ्तार किया और भी 1 आदमी को गिरफ्तार किया। पुलिस अधिकारियों ने इस मामले में बताया कि गोधरा में एक, दोपकद्रा में 2, बछड़ा में 2, पूना में 1, गुजरात के खेड़ा में पिटाई का मामला। सजा से बचने के लिए 4 पुलिसकर्मियों ने